फाइनली गाइस मेरे पास आ चुका है Redmi की तरफ से ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Redmi 8A Dual। तो आप यहां पर देख सकते हो। आज इस वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग करूंगा, उसी के साथ साथ छोटा सा एक रिव्यू देने वाला हूं। Redmi 8A Dual कैसा होने वाला है, 7000 रुपीज इसका प्राइस है। क्या स्मार्टफोन 7000 रुपीज के अंदर अच्छा स्मार्टफोन होगा? क्या स्मार्टफोन के अंदर PUBG गेम अच्छे से चलने वाला है? क्या स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होगा? सब कुछ जानने के लिए ये वीडियो अब लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं टेक्निकल बाबा संजय यूट्यूब चैनल। स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। में वीडियो का अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक करना। उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए। दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। गैस ये है Redmi 8A Dual का बॉक्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हो, इंडिया नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड। उसी के साथ साथ मेरे पास जो वेरिएंट है 3GB 32GB वाला वेरिएंट, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। उसी के साथ साथ दोस्तों स्मार्टफोन का जो हाईलाइटेड फीचर्स आप यहाँ पर देख सकते हो, 5000 mAh की बैटरी। और दोस्तों पीछे की तरफ देखा जाए तो कुछ हाईलाइटेड फीचर्स है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो 13+2 मेगापिक्सल AI डुअल कैमरा सेटअप। उसी के साथ साथ 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा और 5000 mAh की बैटरी भी है। और इसका जो प्रोसेसर है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439 प्रोसेसर। उसी के साथ साथ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है। और दोस्तों यहाँ पर कुछ स्पेसिफिकेशन है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन इंडिया। दोस्तों चलिए फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं। दोस्तों बॉक्स के अंदर है दोस्तों एक छोटा सा बॉक्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। इस बॉक्स के अंदर क्या है दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो सिम रिजेक्टर पिन दोस्तों माइनर रखता है। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर मैनुअल गाइड बुक्स है, जो दोस्तों कोई भी नहीं पढ़ता है। अगर आप नया यूजर हो एंड्रॉइड स्मार्टफोन की तो आपको जरूर इसको पढ़ना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर बैक केस नहीं दिया है, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। उसी के साथ साथ दोस्तों ये है स्मार्टफोन। तो दोस्तों स्मार्टफोन को निकालने वाला हूँ, बहुत ही टाइट है बॉक्स, तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। तो बॉक्स के अंदर क्या क्या है देखते हैं दोस्तों। तो इसको ओपन करने वाला हो, तो यहाँ पर है दोस्तों बेसिकली आप यहाँ पर देख सकते हो एक नॉर्मल सा चार्जर। आपको फोकस करके दिखा देता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर जो है दोस्तों 5 वोल्ट 2 एम्पियर का, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर है 10 वाट का चार्जर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसका आउटपुट कितना है। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। और दोस्तों एक अच्छी बात है, स्मार्टफोन आता है गाइस टाइप सी पोर्ट के साथ, जो दोस्तों 2020 और 2019 का ट्रेंड है, टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। और गाइस इसका जो प्राइस है 7000 रुपीज, 3GB 32GB वाला वेरिएंट। दोस्तों इसको मैं साइड में रख देता हूँ। तो सीधे आते हैं स्मार्टफोन की तरफ। स्मार्टफोन का जो रैपर है दोस्तों, इसको मैं निकालने वाला हूँ। दोस्तों यह है स्मार्टफोन की डिजाइन। आप यहाँ पर देख सकते हो Redmi 8A का जो डिजाइन है बहुत ही अच्छा खासा, क्योंकि गैस स्मार्टफोन आता है जो बैक साइड की तरफ डुअल कलर ग्रेडियंट के साथ। उसी के साथ साथ दोस्तों बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप, LED फ्लैग्स और Redmi का ब्रांडिंग है। गैस यहाँ पर एक मिसिंग है दोस्तों, जो है दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर। गैस स्मार्टफोन डायरेक्ट टक्कर देता है Realme की तरफ से ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Realme C3 के साथ, जिसके अंदर दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है। दोस्तों इस दोनों स्मार्टफोन का तो स्पीड टेस्ट वीडियो वगैरह आएगा, तो इसके लिए जरूर इंतजार करना। तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। उसी के साथ साथ दोस्तों बात किया जाए स्मार्टफोन की पोर्ट के बारे में। गैस आप यहाँ पर देख सकते हो पीछे की तरफ है दोस्तों 3.5mm ऑडियो जैक। उसी के साथ साथ यहाँ पर है दोस्तों माइक्रोफोन और यहाँ पर टाइप सी पोर्ट और यहाँ पर स्पीकर गिल है। स्मार्टफोन की राइट साइड की तरफ देखा जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर पावर ऑन ऑफ करने के लिए बटन। इसको मैं पावर ऑन करता हूँ तो ऑन हो जा, तो ऑन हो रहा है। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए बटन। और दोस्तों फ्रंट साइड की तरफ यहाँ पर एक दोस्तों नॉइस कंसोलर है, और दोस्तों कुछ भी नहीं है। और दोस्तों यहाँ पर देखा जाए दोस्तों यहाँ पर सिम ट्रे है। दोस्तों देखते हैं क्या स्मार्टफोन डेडिकेटेड सिम स्लॉट के साथ आता है कि नहीं। गैस आप यहाँ पर देख सकते हो Redmi 8A Dual आता है डेडिकेटेड सिम स्लॉट के साथ। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों, Redmi 8A आता है डेडिकेटेड डुअल सिम स्लॉट के साथ, जहां पर आप डुअल 4G वोल्टी सिम को यूज कर पाओगे। उसी के साथ साथ आप एक SD कार्ड लगा सकते हो। बात किया जाए स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, गाइस स्मार्टफोन आता है 6.22 इंची HD प्लस डिस्प्ले के साथ। उसी के साथ साथ यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है, और यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच भी है। बात किया दोस्तों इसका डिस्प्ले का क्वालिटी के बारे में, मैं यहाँ पर एक वीडियो प्ले कर रहा हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही जबरदस्त है, क्योंकि गाइस 7000 रुपीज के अंदर ठीक ठाक डिस्प्ले होने वाला है। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में
जरूर बताना दोस्तों। उसी के साथ साथ बात किया जाए इसका डिजाइन के बारे में, गैस आप यहाँ पर देख सकते हो इसका डिजाइन बहुत ही अच्छा खासा है, क्योंकि गैस यहाँ पर है दोस्तों बैक साइड की तरफ पॉलीकार्बोनेट का बॉडी, उसी के साथ साथ यहाँ पर डुअल कलर ग्रेडिएंट भी है। और दोस्तों यहाँ पर बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है जो आता है दोस्तों 13+2 मेगापिक्सल के साथ। 13 मेगापिक्सल का जो पिक्चर क्वालिटी मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो पिक्चर क्वालिटी बहुत ही जबरदस्त है दोस्तों। उसी के साथ साथ नेचुरल पिक्चर आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छा खासा है। कहने की बात है दोस्तों Redmi 8A Dual का जो कैमरा क्वालिटी है दोस्तों बहुत ही जबरदस्त है। उसी के साथ साथ इसका सेल्फी कैमरे के बारे में बात करें तो स्मार्टफोन आता है 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे के साथ, जिसका एपर्चर है दोस्तों 2.2 एपर्चर। आप यहाँ पर देख सकते हो पिक्चर क्वालिटी कितना जबरदस्त है। इसका पोर्ट्रेट मोड की तरफ देखो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर भी किया है। उसी के साथ साथ दोस्तों ये स्मार्टफोन कई गुना बेटर होने वाला है सेल्फी कैमरे के बारे में Realme C3 से। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों। उसी के साथ साथ बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, गैस स्मार्टफोन आता है Qualcomm की तरफ से 439 प्रोसेसर के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2 गीगाहर्ट्ज में। उसी के साथ साथ ये प्रोसेसर 12 नैनोमीटर में बेस्ड है, क्योंकि गैस यहाँ पर PUBG मोबाइल जैसा गेम दोस्तों आप मीडियम सेटिंग में बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। उसी के साथ साथ बात करें स्मार्टफोन की साउंड के बारे में, सीधे चलते हैं दोस्तों सेटिंग की तरफ। दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन दोस्तों यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो रिंगटोन आता है उसको मैं प्ले करने वाला हूँ। मुझे लगता है दोस्तों इसका वीडियो और जो दोस्तों ऑडियो क्वालिटी होने वाला है ठीक ठाक होने वाला है। उसी के साथ साथ बात किया इसका फेस अनलॉक के बारे में, तो आप यहाँ पर देख सकते हो इसका फेस अनलॉक बहुत ही जबरदस्त है, क्योंकि दोस्तों जो 7000 रुपीज के अंदर जो सारे स्मार्टफोन आता है उसका जो फेस अनलॉक था दोस्तों यहाँ पर भी सेम है। बस मुझे जो लगता है फर्स्ट इंप्रेशन में जो दोस्तों इसका डिजाइन बहुत ही जबरदस्त है। 7000 रुपीज के अंदर बहुत ही अच्छा खासा है। एक मिसिंग पॉइंट है दोस्तों जो यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात है दोस्तों स्मार्टफोन का जो दोस्तों यहाँ पर बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप भी है। उसी के साथ साथ दोस्तों इसका सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल है, जहां पर ब्यूटी मोड बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। अगर आप ब्यूटी मोड का लवर्स हो दोस्तों तो आपके लिए स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा खासा होगा। बात किया जाए इसका परफॉर्मेंस के बारे में, गैस यहाँ पर जो प्रोसेसर है नॉर्मल यूजर के लिए बेस्ट है। अगर आपका बजट है 7000 रुपीज, अगर आप नॉर्मल यूज के लिए एक अच्छा डिवाइस खरीद करना चाहते हो, वो भी हो Redmi का ब्रांडिंग, तो दोस्तों आपके लिए सबसे अच्छा स्मार्टफोन होगा Redmi 8A Dual। अगर आप स्मार्टफोन को बाय करना चाहते हो सिंपली मेरा डिस्क्रिप्शन में चेक करो, वहां पर लिंक है दोस्तों, आप वहां पर जाकर बाय कर सकते हो। गैस ये तो था एक डिटेल अनबॉक्सिंग, उसी के साथ साथ छोटा सा एक रिव्यू। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूं मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना। उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक करिए, क्योंकि दोस्तों मैं इसी चैनल में इसी तरह का वीडियो एंड लेटेस्ट स्मार्टफोन की अपडेट लाता रहता हूं सबसे पहले आप लोगों के लिए। तो सब्सक्राइब तो बनता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, टेक केयर फ्रेंड्स।